एक सुनसान गांव में एक पुराना कुआं था, जहां से अजीब आवाजें आती थी। लोग कहते थे, हर अमावस्या को एक आत्मा किसी को खींच ले जाती है। एक रात राहुल हिम्मत कर कुएं के पास गया। ठंडी हवा चली, कुएं से कराहने की आवाज आई। अचानक एक सफेद साया निकला और राहुल को खींच लिया। अगली सुबह सिर्फ उसकी चप्पलें मिली। अब वहां सिर्फ मौत रहती है।